हेलो डियर फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ मैंगो केक। तो ये मैंगो केक जो है व्हीट फ्लोर मैंगो केक है, गेहूं के आटे का केक है। इसमें मैंने मैदे का यूज़ नहीं किया है। अगर आप चाहें तो इसमें मैदे का यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, खाने में बहुत ही यमी होता है और हेल्दी भी होता है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप केक को ज़रूर घर पे बनाएं। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो मैंगो केक बनाने के लिए हमें इन चीज़ों की नीड होगी। 2 कटोरी गेहूं का आटा, 1.5 कटोरी मैंने इसमें शुगर लिए। आप चाहें तो 3-4 चम्मच इसमें और ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, बट मैंने इसमें 1.5 कटोरी ली है। और 2 मैंगो की नीड होगी। एक मैंगो को मैं केक में डालूँगी और एक मैंगो जो है आइसिंग के लिए काम आएगा। और 1 कप मिल्क, वनीला एसेंस, टूटी फ्रूटी और रिफाइंड ऑयल, इन चीज़ों की हमें नीड होगी। तो सबसे पहले हम जो है केक टिन को ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। अच्छे तरीके से केक टिन पे ऑयल लगा लेंगे ताकि हमारा केक आसानी से बिना बटर पेपर के ही डीमोल्ड हो जाए। देन हम कढ़ाई या पतीला, उसको जो है आप जिसमें भी केक बना रहे हैं, कढ़ाई में बना रहे हैं चाहे आप पतीले में बना रहे हैं, तो उसको हम 5 से 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे प्री हीट करने के लिए रख लेंगे। उसके बाद ही हम बैटर रेडी करेंगे। तो बैटर रेडी करने के लिए सबसे पहले मैंने एक जो है मैंगो को कट कर लिया और इसको मिक्सर जार में डालेंगे। देन हम इसमें शुगर ऐड करेंगे, जितनी हमने शुगर ली थी। और फिर हम इसमें 4 से 5 बूंदे, नहीं हम थोड़ी ज़्यादा ही जो है वनीला एसेंस डालेंगे। इसमें 8 बूंदे कम से कम इस वनीला एसेंस डालेंगे, क्योंकि ये गेहूं के आटे का है, ये मैदे का केक नहीं है, इसीलिए, ताकि हमें गेहूं के आटे की तो हल्की सी भी स्मेल ना आए। फिर इसमें मैं रिफाइंड ऑयल ऐड करूँगी 3 से 4 चम्मच। देन मैं इसमें मिल्क ऐड करूँगी। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप जो है सब ऐड कर लेना। उसके बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे और बिल्कुल फाइन ग्राइंड करेंगे, ताकि हमारे बैटर में थोड़े से भी लम्स ना आए। देखिए, तो हमने इस तरीके से मैंगो पल्प बना लिया है। देन इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। देन हम इसमें गेहूं का आटा डालेंगे, 1 कटोरी डालेंगे पहले। देन इसको अच्छे से जो है हम मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, जो गेहूं के आटे का केक है बहुत ही हेल्दी होता है, मैदे से अच्छा है। आप गेहूं के आटे का यूज़ करें। अगर आप चाहें तो इसमें 2 कटोरी मैदे का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें 50% आप गेहूं का आटा और 50% आप इसमें मैदा यूज़ कर सकते हैं, तो भी आपका केक जो है अच्छा बनेगा। फिर मैंने दूसरी कटोरी भी जो है गेहूँ का आटा ऐड कर लिया है और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। देन मैं इसमें थोड़ा सा येलो कलर ऐड करूँगी। अगर आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं। ये गेहूं के आटे का केक है, इसलिए कलर थोड़ा अच्छा आए, येलो कलर ऐड किया है, अदरवाइज़ वैसे भी कलर आता है। देन इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। फिर मैं इसमें मिल्क ऐड करूँगी। फ्रेंड्स, जो मैंगो केक है इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक रहनी चाहिए इसके बैटर की। इसकी कंसिस्टेंसी जो नॉर्मल हम केक बनाते हैं उसकी जैसी नहीं रहनी चाहिए फ्रेंड्स। फिर मैं इसमें टूटी फ्रूटी ऐड करूँगी। देन इसमें 1 टेबलस्पून बेकिंग पाउडर ऐड करूँगी और 1/4 टेबलस्पून इसमें मैं बेकिंग सोडा ऐड करूँगी। देन इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा सा मिल्क और ऐड करूँगी। देन हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। आपके पास अगर बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर नहीं हो तो आप 1 सैशे जो है इनो ऐड कर सकते हैं फ्रेंड्स। बट बैटर की जो है कंसिस्टेंसी पतली नहीं रहनी चाहिए, नहीं तो आपका केक है बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। आपका केक जो है चिपचिपा बनेगा और फूलेगा भी नहीं फ्रेंड्स। तो ध्यान देना कंसिस्टेंसी का। तो इसके बाद हम जो है इसको केक टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मैंने केक टिन नहीं लिया है, मैंने ये छोटा सा पतीला लिया है और बड़ा पतीला जो है मैंने इसमें बेक करने के लिए लिया है केक को। देखिए, हमारा जो ओवन है वो भी प्री हीट हो गया है। मेरा ये पतीला है वही ओवन है फ्रेंड्स। तो मैंने इसको जो है प्री हीट करने के लिए रख लिया था, तो अच्छे से प्री हीट हो गया। अब हम केक को जो है बेक करने के लिए रख देते हैं। केक को बेक होने में कम से कम 40 से 45 या 50 मिनट भी लग सकते हैं। टाइम का थोड़ा चेंजिंग हो सकता है। देखिए, 30 मिनट के बाद फिर हम इसको चेक करेंगे, तो सेंटर से हमारा केक जो है थोड़ा सा कच्चा है। देन फिर मैं इसको
20 मिनट के बाद चेक करूँगी। देखिए हल्का सा और कच्चा है, इसको मैं 5 मिनट के लिए और लो फ्लेम पे रख लूँगी। तो इस तरीके से हमारा जो है केक रेडी हो गया है। देन ठंडा होने के बाद मैं इसको डीमोल्ड करूँगी। देखिए आप इस तरीके से डीमोल्ड करना, पहले नाइफ़ की हेल्प से सारे इसके साइड्स जो है अलग कर लेना केक टिन से। देन इसको इसके ऊपर प्लेट्स रखना और इस तरीके से हम केक को डीमोल्ड करेंगे। देखिए कितनी आसानी से हमारा केक जो है डीमोल्ड हो गया है फ्रेंड्स। अब हम इस केक को, मैंगो केक को जो है डेकोरेट करते हैं। तो सबसे पहले हम जो है इसके ऊपरी हिस्से को जो है कट कर लेंगे ताकि हमारा जो है लेवल जो है सही रहे इसका। देखिए ये जो हमने इसका ऊपरी हिस्सा कट किया है, इसको मैं अच्छे से फाइन ग्राइंड कर लूँगी। इसी से मैं इस केक को डेकोरेट करूँगी। देन इसके लिए देखिए इस तरीके से हम ग्राइंड कर लेंगे। अब मैं एक पार्ले जी बिस्किट लूँगी। इसके पार्ले जी बिस्किट के कम से कम 10 से 12 पीसेस हैं। इसको मैं फाइन ग्राइंड कर लूँगी। पहले बिस्किट को थोड़ा तोड़ देना, उसके बाद ग्राइंड करना, नहीं तो ग्राइंड नहीं होंगे बिस्किट। अब मैंने एक और मैंगो लिया था, उसको मैंने कट कर लिया है। देन उसको पीस भी लिया है। फिर मैं इसको एक पैन में लो फ्लेम पे रख लूँगी इस मैंगो को। देन इसमें 2 चम्मच शुगर ऐड करूँगी। ये मैं मैंगो क्रश बना रही हूँ फ्रेंड्स। देखिए इसको लो फ्लेम पे ही अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। देन 2 से 3 मिनट तक मैंने इसको रखा है। देन इसको हम छान लेंगे। देखिए इस तरीके से हमारा जो है मैंगो क्रश रेडी हो जाएगा, जिससे हम इसको डेकोरेट करेंगे केक को। अब बाकी जो हमारा ये छानने के बाद जो ये बच जाता है, उसको मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र करूँगी। देन इसमें मैं 2 चम्मच शुगर ऐड करूँगी, पाउडर शुगर ऐड करूँगी। देन इसमें थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी। ये शुगर या मैंगो सिरप है जो मैं बना रही हूँ, इसको मैं जो है केक पे इसको अच्छे से लगा लूँगी। इस तरीके से आप भी ये मैंगो सिरप या शुगर सिरप जो है रेडी कर सकते हैं। अगर आपका मैंगो जो है बच जाता है, इसको मैं केक पे अच्छे से लगा लूँगी इस तरीके से। फिर जो हमने जो केक कट किया था, उसका ऊपरी हिस्सा जिसको हमने ग्राइंड किया था, वो इसके ऊपर, इसके चारों तरफ मैं केक पे लगा लूँगी। इस तरीके से हम जो है लगा लेंगे, अच्छे से चिपका देंगे। देखिए हमने शुगर सिरप जो तैयार किया था, उसी के कारण जो है हमारा केक क्रम जो है इस पर अच्छे से चिपक गया है। देखिए आप ऊपरी हिस्से पे जो इसका सरफेस है, उस पे जो है मत लगाना, ये मैंगो केक क्रम को मत लगाना। मैंने गलती से थोड़ा सा उसके ऊपर भी लगा दिया था केक क्रम, जो हमने केक को पीसा था। देन जो मैंने मैंगो क्रश रेडी किया था, उसको इस तरीके से हम केक पे लगा देंगे फ्रेंड्स। देन हमारा जो मैंगो सिरप रह गया, उसको मैंने जो बिस्किट ग्राइंड किए थे उसमें मैंने थोड़ा सा ऐड कर लिया। ये मैं जो है केक डेकोरेशन के लिए फ्लावर रेडी कर रही हूँ पार्ले जी बिस्किट का। फिर उसमें मैंने 2 चम्मच शुगर ऐड की है। देन इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। देन इसका एक सॉफ्ट डो रेडी करेंगे। डो जिस तरीके से हम गेहूं के आटे का डो होता है ना, उस तरीके से हम ये डो रेडी करेंगे। देखिए हमारा ये डो रेडी हो गया है। इससे जो है हम फ्लावर बनाएंगे। अब बट मैं इसको पहले कलर दूंगी। एक को मैं ग्रीन कलर दूंगी और एक को मैं रेड कलर दूंगी। तो सबसे पहले मैं रेड कलर दे रही हूँ, इसका मैं फ्लावर बनाऊंगी। तो इस तरीके से हम इसमें थोड़ी सी बूंदें जो है कलर की ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से जो है हम मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। देखिए हमारा एक रेड कलर जो है रेडी हो गया है। पार्ले जी बिस्किट का जो ये डो है ये रेडी हो गया है। अब दूसरे को मैं ग्रीन कलर दूंगी। देखिए थोड़ी सी बूंदें जो हैं हम ग्रीन कलर की ऐड करेंगे और इसको हम ग्रीन कलर दे देंगे। पहले हम रोलिंग बोर्ड पे थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। अगर फ्रेंड्स आपका डो थोड़ा चिपकता है तो आप ऑयल का यूज़ कर सकते हैं थोड़ी सी। अब हम फ्लावर की पत्तियां बना रहे हैं। छोटे छोटे रोल्स बना लेंगे। कम से कम आप 10 से 12 इसके छोटे छोटे बॉल्स बना देना फ्रेंड्स। इस तरीके से
देन हम जो है फ्लावर की पेटल जो पत्तियां हैं वो बना रहे हैं। आप इस अलग अलग तरीके से इसकी फ्लावर की पत्तियां बना सकते हैं। पहले इस फिंगर से प्रेस करके भी बना सकते हैं, हाथों से प्रेस करके भी इसकी पेटल्स बना सकते हैं। देखिए फिंगर से इस तरीके से बना सकते हैं, एक साथ मतलब इनको चिपका देंगे और हाथों से इस तरीके से बनाएंगे। अब हाथों से जो मैंने प्रेस करके ये पेटल्स बनाई है वो ज़्यादा अच्छी बन रही हैं, तो इस तरीके से जो है आप अच्छी सी पेटल्स बना सकते हैं। अदरवाइज़ आप इसको रोल करके भी बना सकते हैं। देखिए जो ये फ्लावर है 6 पेटल्स का भी बन सकता है, 3 पेटल्स का और 5 पेटल, अलग अलग पेटल्स का जो है बन सकता है। देखिए इन एक साथ मैंने इन पेटल्स को जो है जोड़ दिया है इस तरीके से, देन इसको रोल कर लिया है। तो हमारे ये 2 रोज़ जो हैं बन जाएंगे अगर हम इसको सेंटर से कट कर लेते हैं तो। देखिए तो पार्ले जी बिस्किट्स के हमारे ये रोज़ जो हैं रेडी हो गए हैं, जिसको हम केक पे लगाएंगे। इससे हम केक को डेकोरेट करेंगे। बहुत ही इजी तरीका है ना फ्रेंड्स। अगर आप इसकी पेटल्स, इसकी पत्तियां जो हैं फैलाना चाहते हैं तो इस तरीके से फैला सकते हैं, और इस तरीके से और भी आप अट्रैक्टिव बना सकते हैं रोज़ को। अब जो है इस डो से, ग्रीन कलर की डो से जो है हम पत्तियां बनाएंगे। आपको जिस तरीके से भी पत्तियां बनाने आती है उस तरीके से आप इसकी पत्तियां बना लेना। तो इस तरीके से मैंने ये लीफ बना ली है। नाइफ़ की हेल्प से इसको हल्का हल्का सा हम लाइनिंग दे देंगे। इस तरीके से हल्के से देना, नहीं तो ये हमारा कट जाएगा। अब इनको हम जो है डेकोरेट करें। तो इस तरीके से हम जो है केक को डेकोरेट कर सकते हैं। अगर आपको और भी तरीका इजी लगे आप इस पर चोको चिप्स भी लगा सकते हैं। आप इस पर मैंगो कट करके भी, छोटे छोटे पीसेस कट करके भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स। तो फाइनली हमारा केक रेडी हो गया है। देन हम इसको अब कट करते हैं। तो फ्रेंड आपको ये मेरी मैंगो केक रेसिपी कैसी लगी ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे। और ये केक बहुत ही स्पॉन्जी भी बना है। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी बना है।